अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको कैट का एक न्यू टास्क मुकम्मल करके दिखाने वाला हूं। तो यहां पर आज न्यू टास्क आ चुका है, हाउ टू मेक 10x ऑन क्रिप्टो पार्ट 2। तो ये वाला टास्क मैं आपको मुकम्मल करके दिखाने वाला हूं। तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको जो है वॉच द वीडियो पे क्लिक करना है। तो आपका जो है यहाँ पर टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। तो मैंने पहले से किया हुआ है, तो यहाँ मुझे टाइप का ऑप्शन शो हो रहा है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करके इसका जो पासवर्ड है मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। तो पासवर्ड एंटर करने से पहले अगर मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसके साथ या मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसकी लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो इसी को आंसर दे देता हूँ आपको, ए एक्शन। ठीक हो गया। तो यहाँ पे एक्शन को लिख के आपने जो है गैप ख़त्म कर देना है ताकि आपका जो है कोड गलत ना हो। तो चेक द आंसर पे क्लिक करते हैं तो ये देख सकते हैं कि बिंगो द टास्क इज़ कंप्लीट। तो ये हमारा टास्क कंप्लीट हो चुका है। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।